बुढ़ा मुल्तान बुढ़ा किवें ना देखो किधर 1-2 फुट का वाकई वाकई पानी ज्यादा हमारे सिंधी पड़ी है ट्रेन तो स्पेशल खड़ी है हां तो सही है छो दे हुन 30-34 वारे मिटा लेने खड़े थोड़ा जे होतिया यका लहा तो पता झिकी जाए ने भले मुल्तान शहर दे में मुजफ्फराबाद वाली नहर ना लगा घड़ी पर पानी हां तो ही बारिश आ गई है हुन नहीं तो ये चीज जाने हां तो जीने को बदीतना ही नहीं मुल्तान नारल सी पानी